आओ मेरी बेटी, तुम्हें स्कूल में एडमिशन दिला कर दूं। प्रिंसिपल सर, हमारी बेटी को स्कूल में एडमिशन दे दो, यह पढ़ लिख कर डॉक्टर बनेगी। मैं आपे की बेटी का एडमिशन कर देता हूँ। देखना, मैं एक दिन डॉक्टर बनूंगी। देखो पापा खाएंगे। मैं डॉक्टर बन गई। बच्चों, हमारे पापा के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो कि वो ठीक हो जाए। थैंक यू बच्चों, पापा ठीक हो गए।